अभी मैं चिकन आपको तोड़ के दिखाता हूँ। ये देखिए अंदर से बिल्कुल पका हुआ है, कोई जो है ना वो ब्लड नहीं है, कोई कुछ नहीं है, आपको कच्चापन नज़र नहीं आ रहा होगा और जूसी भी है। ये देखिए इसी तरह का आपका जो है ना चिकन होना चाहिए। ऑयल हमारा गर्म हो गया है, तो अब इसके अंदर डालते हैं बारी बारी करके। बिस्मिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फ्राई हो गए हैं। ये देख, थोड़ी सी केचप, थोड़ा सा चिली सॉस, और इसे 1 मिनट तक पकाएंगे। और इसके अंदर हल्दी, गरम मसाला, चाइना साल्ट, ब्लैक पेपर, और इसे मिक्स कर लेना है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका भाई अवैस नॉर्वे से। नया दिन, नई सुबह और नई रेसिपी लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हो गया हूं। आज की रेसिपी बना रहे हैं हम, स्नैक्स रेसिपी है। गर्मी हो सर्दी हो, स्नैक्स खाने का दिल तो सभी का करता है, तो अगर झटपट से कोई रेसिपी बन जाए तो उसका मज़ा ही कुछ और होता है। तो इसलिए मैं लेके आया हूँ चाय के साथ, कोक के साथ, जिसके साथ मर्जी खाएं, मज़ेदार सा चिकन 65 जो इतना आसान और इतना जल्दी दोबारा कर देगा। तो ये मज़ेदार सी रेसिपी किस तरह में क्या क्या डलता है और ये किस तरह बनती है, यह मैं आपको डिटेल में शेयर करूँगा। ये रेसिपी आपको अमूमन इंडियन रेस्टोरेंट पे मिलती है, आप जाएं उनके तकरीबन हर रेस्टोरेंट पे ये रेसिपी आम होती है, वो एपेटाइज़र के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। तो मज़ा आएगा आपको ये रेसिपी देख के और खा के भी। तो चले मज़ेदार सी जो है रेसिपी शुरू कर। पहले हमें एक आधा लेमन चाहिए, अदरक लहसुन का पेस्ट 1 चम्मच चाहिए, 1 सब्ज़ मिर्च चाहिए, आधी चम्मच जो काली मिर्च होनी चाहिए, और थोड़ा सा चाइना साल्ट होता है वो चाहिएगा। हल्दी चाहिए आधी चम्मच, 1 अदद अंडा चाहिए। मैं आधी चम्मच ले रहा हूँ। नमक नॉर्मल जो होता है, आप हस्बे जायका इस्तेमाल कर सकते हैं, जितनी आप जो है वो रेसिपी बनाएंगे उस हिसाब से। आधा चम्मच गरम मसाला लेंगे, 1 चम्मच कॉर्नफ्लावर है, 1 चम्मच कुटा हुआ धनिया, 1 चम्मच कुटा हुआ ज़ीरा, 1 चम्मच नॉर्मल मैदा, 1 चम्मच सुरख मिर्च, 3 अदद जो है लहसुन के दाने लेंगे, 1 अदद स्प्रिंग ऑनियन लेंगे, ताज़ा वाला फ्रेश जो होता है, फूड कलर ऑरेंज लेंगे। उसके साथ 1 kg मुर्गी जाएगी चस्ट की। सबसे पहले मुर्गी है वो काटते हैं, इसको छोटे छोटे पीसों में काटेंगे इस तरह से। इस तरह आपसे मुर्गी काटनी छोटे छोटे पीस में। ये और काट के आपने बोल में डालते जाना है। सारी मुर्गी इसी तरह आपने क्यूब की शक्ल में काटनी है। ना ही ज़्यादा छोटी काटनी है और ना ही बड़ी। छोटी काटेंगे तो ये बिल्कुल खुश्क हो जाएगी, अगर बड़ी काटेंगे तो उसको पकने में टाइम लगेगा, फिर सही से पकेगी नहीं। इस तरह से आपने सारी मुर्गी। सबसे पहले इसके ऊपर लेमन निचोड़ेंगे। जो आधा लेमन था हमारा वो हमने इसके ऊपर निचोड़ देना है, और उसके साथ जाएगा अदरक लहसुन पेस्ट, और इसे मिक्स करना है। और अब जाएगा इसके अंदर नमक। आपने फिर नमक डालना है और इसे मिक्स करना है।
और अब सारे मसाले एक एक करके आपने इसके अंदर डालते जाना है। ज़ीरा डाला है, धनिया, सुरख मिर्च, हल्दी, गरम मसाला, चाइना साल्ट, ब्लैक पेपर, और इसे मिक्स कर लेना है। अच्छे से आपने मिक्स करना है कि हर बोटी पे जो है ना इसका मसाला लग जाए। इस तरह से आप डालेंगे एक अंडा, एक अदर अंडा डालेंगे और इसे फिर मिक्स करेंगे। इस तरह से आपने सारा मिक्स कर लेना है अच्छे से। इसमें डालेंगे मैदा और कॉर्नफ्लावर और इसे मिक्स करेंगे। इस तरह से आपने अच्छे से बैटर बनाना है। खुशबू अभी इसकी बहुत मज़ेदार सी आना शुरू हो गई है। इसमें डालेंगे फूड कलर थोड़ा सा, ये सिर्फ खूबसूरती के लिए होता है। ऑरेंज कलर डाल सकते हैं आप, इसमें येलो भी डाल सकते हैं। कलर आप अपनी मर्ज़ी से डाल सकते हैं, लाजमी नहीं है कि आप जो मैं डाल रहा हूँ वही डालें। इस तरह से आपने मिक्स कर लेना है। अब इसे हम छोटा छोटा काटते हैं। इस तरह से आपने जितनी कोशिश करें कि बारीक हो उतना ही अच्छा है। इस तरह से आपने बिल्कुल छोटी छोटी काटनी, जिस तरह रेस्टोरेंट में कहते हैं चॉप कर दें, इस तरह आपने बिल्कुल चॉप करनी है इससे। अब इसे हम डालते हैं उसके अंदर। और आप मिक्स करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी सी मैरिनेशन हो गई है। तो अब इसे फ्राई करने के लिए रेडी करते हैं। 1 kg की रेसिपी थी, तो आपने याद रखना अगर 1 kg की रेसिपी होगी तो जितनी भी मसाले होंगे वो एक छोटी चम्मच डालेंगे, और जो कॉर्नफ्लावर और मैदा था वो बड़ी चम्मच डालनी है। तो अभी हम आग लगाते हैं और तेल गर्म करते हैं उसे फ्राई करने के लिए। ऑयल हमारा गर्म हो गया है, तो अब इसके अंदर डालते हैं बारी बारी करके। बिस्मिल्लाह। अब इसे फ्राई करने के लिए तकरीबन 5 से 7 मिनट लगेंगे, और फिर अच्छा सा गोल्डन कलर इसका आ जाएगा, और मैं दिखाऊंगा कि कितना पका है अंदर से और बाहर से कितना पका हुआ है। चिकन हमारा फ्राई हो गया है, ये देखें। ज़्यादा फ्राई नहीं करना वरना वो बिल्कुल सूख जाएगा तो सख्त हो जाएगा, मज़ा नहीं आएगा फिर आपको। कोशिश करनी है आपने 5 से 7 मिनट ही हो, इससे ज़्यादा ना हो।
अल्हम्दुलिल्लाह देखिए कितना प्यारा और गोल्डन कलर आया है इसका। तो आपने इसी तरह फ्राई करना है। थोड़ा सा ठंडा होता है तो मैं आपको तोड़ के दिखाता हूँ अंदर कितना पका है। बाकी रह गया था चिकन, उसको भी फ्राई कर लेंगे हम। बिस्मिल्लाह। इसी तरह आप सारा चिकन फ्राई कर लें और मज़ेदार सा स्नैक तैयार कर लें सारी फैमिली के लिए। आपको रेस्टोरेंट स्टाइल में बिल्कुल रेसिपियाँ शेयर कर रहा हूँ। आपका काम बनता है लाइक, कमेंट और फॉलो करते रहना। अभी मैं चिकन आपको तोड़ के दिखाता हूँ। ये देखिए अंदर से बिल्कुल पका हुआ है, कोई जो है ना वो ब्लड नहीं है, कोई कुछ नहीं है, आपको कच्चापन नज़र नहीं आ रहा होगा और जूसी भी है। ये देखिए इसी तरह का आपका जो है ना चिकन होना चाहिए। चिकन 65 हमने फ्राई कर लिया है। तो अब इसकी सॉस तैयार करते हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ वो किस तरह करनी है और उसके लिए क्या क्या चीज़ काटनी है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलो 3 लहसुन लिए थे मैंने, उसको आपने बारीक बारीक काट लेना है। इस तरह से क्रश करना है, मतलब कि छोटा छोटा। इस तरह से आपने बारीक कर लेना है छोटा सा। और इसको आपने प्लेट में रख लें और अब इसके साथ काटते हैं स्प्रिंग ऑनियन। एक दूसरी कढ़ाई लेंगे, उसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, थोड़ा सा बिल्कुल आपने ऑयल डालना है। उसको हल्का सा गर्म हो जाए तो तब आपने इसमें जो है लहसुन जो बारीक बारीक काटा था वो डालेंगे। अब इसके अंदर डालेंगे लहसुन और थोड़े से स्प्रिंग ऑनियन, थोड़ी सी केचप, थोड़ा सा चिली सॉस, और इसे 1 मिनट तक पकाएंगे और इसके अंदर चिकन डालेंगे। फिर अब इसके अंदर डालेंगे चिकन। चिकन डाल देना है और इससे मिक्स करना है अच्छे से। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो आपने चूल्हा बंद कर देना है बस। आपका समझ लें चिकन 65 जो है वो रेडी है। ये देखें अब इसकी चमक, इसकी शाइनिंग। अब इसे निकालते हैं, बिस्मिल्लाह। इस प्लेट में निकालते हैं इसी तरह। इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़े से स्प्रिंग ऑनियन, और अल्हम्दुलिल्लाह कितनी मज़ेदार सी चिकन 65 की रेसिपी जो है वो रेडी हो गई है। आप इसे बिल्कुल खा सकते हैं, मज़े से इंजॉय कर सकते हैं। बिल्कुल इजी रेसिपी है जो है, आपको मज़ा आएगा ये रेसिपी ट्राई करके। तो हम इसे ट्राई करते हैं और आपको दिखाते हैं कितना मज़े की रेसिपी बनी है। तो अब हम इसे ट्राई करते हैं। बिस्मिल्लाह।
थोड़ी सी मैं चटनी लूँगा इस तरह से, और साथ में लूँगा चिकन 65। ये देखें अभी भी अंदर से ये बिस्मिल्लाह। अंदर से जूसी और बाहर से क्रिस्पी बना है, इतना मज़े का बना है। आप रेसिपी ट्राई करेंगे तो आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा ये कितने मज़े की डिश थी। तो इसे चटनी के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, केचप के साथ भी, तो आप अपनी मर्ज़ी से इसे जो है ना वो खा सकते हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी और वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जहाँ रहें खुश रहें और अपने भाई को दुआओं में याद रखें। मिलते हैं एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।